क्योंकि बहुत ही मासूम बच्चे हैं, जिनकी कोई गलती नहीं थी, परिजनों की कोई गलती नहीं थी। जब उनके परिजनों से मिल रहे हैं तो उनका दर्द भी बांट रहे हैं। उन बच्चों में 4 बच्चों की स्थिति तो अभी भी क्रिटिकल बनी हुई है। शुक्ला जी, आप आए हुए हैं, मृतक बच्चों के परिजनों से मिल रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? परिजनों को ढाढ़स बंधाने के लिए हम सभी से मिल रहे हैं और उनको देख के तो बहुत ही कष्ट हो रहा है, क्योंकि बहुत ही मासूम बच्चे, जिनकी कोई गलती नहीं थी, परिजनों की कोई गलती नहीं थी, वो तो ठीक करने के लिए दवा पिला रहे थे और उस दवा के कारण उनकी स्थिति गंभीर हो गई और फिर कोई 15 दिन संघर्ष किया, किसी ने 20 दिन संघर्ष किया और फिर बाद में वो इस दुनिया को छोड़ के चला गया मासूम। तो इतना कष्टकारक है ये कि जब उनके परिजनों से मिल रहे हैं तो उनका दर्द भी बांट रहे हैं और उनको सांत्वना भी दे रहे हैं। आप नागपुर गए हुए थे, वहाँ गंभीर बच्चों को देखा है, कैसे हैं वे? उन बच्चों में 4 बच्चों की स्थिति तो अभी भी क्रिटिकल बनी हुई है और ईश्वर से यही प्रार्थना हम लोग कर रहे हैं कि उनको जीवन प्रदान करें और जो वहाँ डॉक्टर्स और स्टाफ है वो पूरी कोशिश कर रहे हैं उनको बचाने की। कर्ज के तले जो माता पिता दबे हुए हैं, सरकार उनको कैसे उबारेगी? उसके लिए तो निर्देश जारी हो गए हैं कि नागपुर में जो इलाज करने के दौरान उनका खर्च हुआ है उसका पूरा हिसाब जिला प्रशासन लेके और उसकी प्रतिपूर्ति करेगा, जिससे आर्थिक बोझ कम से कम जो उनके ऊपर आया है वो उससे वो मुक्त हो जाए। ये थे राजेश शुक्ला, जो उप मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश शासन के। उन्होंने साफ कहा है कि जो कर्ज बच्चों के माता पिता के ऊपर आया है, असमय बच्चों ने जो कहीं ना कहीं शांत हुए हैं, उनको राहत देने की तरफ सरकार बढ़ी है और उनका कहना बड़ा साफ है कि मुख्यमंत्री ने निर्देश जारी कर दिए हैं। अजय द्विवेदी, रेधौरा, छिंदवाड़ा।